दिन में 5 समय होने वाली अजान में लाउड स्पीकर के यूज के रिगार्डिंग सोशल मीडिया पर डिबेट टाइम टू टाइम होती रहती है, लेकिन अब ये डिबेट सोशल मीडिया से निकलकर आ चुकी है गुजरात हाईकोर्ट। एंड ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ पर एक PIL फाइल हुई है अजान में लाउड स्पीकर के यूज को बैन करने के लिए, और इस पर गुजरात हाईकोर्ट का ऑर्डर भी आ गया है। अब क्या है ये ऑर्डर, इसी को समझेंगे हम इस वीडियो में। अब सबसे पहले ये समझिए कि ये पिटीशन फाइल की है धर्मेंद्र प्रजापति नाम के एक डॉक्टर ने, और उन्होंने कोर्ट के सामने अपना ये पॉइंट रखा है कि अजान के समय लाउड स्पीकर के यूज के कारण नॉइज पोल्यूशन होती है, जिससे पब्लिक को डिस्टर्बेंस होती है। लेकिन इस पॉइंट को काउंटर करते हुए गुजरात हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस ने मिस्टर प्रजापति के लॉयर से पूछा कि आप भी तो आरती और भजन के लिए टेंपल्स में लाउड म्यूजिक प्ले करते हैं, क्या उससे कोई डिस्टर्बेंस कॉज नहीं होती? एंड मिस्टर प्रजापति के लॉयर ने कोर्ट को बताया कि अजान जो है दिन में 5 बार होती है, लेकिन ऐसा आरती के केस में नहीं होता। लेकिन कोर्ट ने नोट किया कि मुश्किल से दिन में अजान 10 मिनट के लिए होती है और इससे कोई नॉइज पोल्यूशन नहीं होती। एंड साथ ही कोर्ट ने यह भी पॉइंट आउट किया कि पिटिशनर जो है वो साइंटिफिक पॉइंट पे आर्ग्यू नहीं कर रहे, वो ये नहीं बता रहे कि लाउड स्पीकर के यूज होने से साउंड कितने डेसिबल बढ़ती है और क्या वो परमिसिबल लिमिट्स के बियॉन्ड जाती है या नहीं। और इन्हीं सभी बातों को नोट करते हुए कोर्ट ने इस